मेरा गला बैठा है, मैं घर जाके क्या बना दूं, ऐसा क्या पी जाऊं, क्या कर दूं? दो चीजें मैं वो दिखाऊंगा वीडियो बना के। दो चीजें, अगर आप सचमुच ये करोगे तो आप सचमुच थैंक यू बोलोगे, ये बात पक्की है जी। कुछ कैसे करना, हाँ एक चम्मच शहद जी। उसके अंदर आधा चम्मच सिंधा नमक, आधा चम्मच बोला है, कम ना डालना, वो पूरा नमकीन हो जाएगा। उसको ऐसे गले में रख के उंगली रख के ऐसे ऐसे चूस चूस के लेके जाओ, ये हम गले की मालिश कर रहे हैं, ठीक है। वो ऐसे लेना है, उसके ऊपर गरम गरम या तो चाय पी लो या पानी पी लो। अगर चाय पीनी है उसमें से दूध हटा दो, मीठा हटा दो, प्लेन चाय की पत्ती को बॉईल करके पीना है, ब्लैक टी। ब्लैक टी, वो भी ओनली ब्लैक टी, नो मीठा नो शुगर कुछ नहीं। तो उसके साथ अगर लोगे आप कहोगे यार मुझे लग रहा था ये 4-5 दिन लगेंगे, एंटीबायोटिक खाने पड़ेंगे। कहते हैं कि 3 दिन तो लेता ही है छुट्टी अगले दिन